ब्रीथ आउट। जैसे आपने ट्रीटमेंट करी और थोड़ा बोन से अलाइनमेंट किया तो जिससे मुझे बहुत रिलीफ लग रहा है। जो स्टिफनेस थी वो कम है, मूवमेंट करने में जो भारीनेस था चलने में जी। वो थोड़ा फ्री हुआ है, जिससे कि ये ट्रीटमेंट सबने लेनी चाहिए। जी जी, ओके सर।